नमस्कार। अक्सर हम ये देखते हैं कि मौसम के बदलाव की वजह से काफ़ी लोगों को जुकाम या खांसी होती है। जब हम बारिश में भीगते हैं उसकी वजह से भी खांसी सर्दी हो सकती है। तो घर के घर पे रहकर बिना किसी दवाई लिए आप इस खांसी से छुटकारा कैसे पा सकते हैं, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में देखेंगे। न्यूरोथेरेपी की इस ट्रीटमेंट से आपको सिर्फ शरीर पर अलग अलग अंगों पर, अलग अलग भागों पर एक विशिष्ट क्रम में प्रेशर देना है, जिसको हम न्यूरोथेरेपी ट्रीटमेंट या न्यूरोथेरेपी उपचार कहते हैं। इसकी वजह से आपको बिना किसी दवाई लिए अच्छी खासी राहत महसूस हो सकती है। ये सारी ट्रीटमेंट्स आज तक हजारों पेशेंट्स पर दी गई है और हजारों लाखों पेशेंट्स को इससे बहुत लाभ हुआ है। आप भी इसको जरूर ट्राई कर सकते हैं। खांसी की ट्रीटमेंट के लिए हमको सबसे पहले गर्दन को ट्रीटमेंट देना होता है। पहले लेफ्ट साइड करना है, आपकी लेफ्ट साइड को गर्दन के पीछे, मतलब लेफ्ट साइड की गर्दन यानी कान के पीछे का जो ये भाग होता है, यहाँ पर हमको पहले ट्रीटमेंट देना है और फिर दाहिनी ओर देना है। इसके लिए हमको सीधी सादी टाल्कम पाउडर का थोड़ा सा इस्तेमाल करना होता है, क्योंकि स्किन पर स्किन अगर रब होगी तो उसकी वजह से कभी रैश आ सकता है। स्किन पर स्किन रब होने का जो ट्रीटमेंट है वो आसानी से हो जाए, इसके लिए हम थोड़ी सी पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। आप देखिए, लेफ्ट साइड की गर्दन, कान के पीछे की जो ये हड्डी होती है, यहां से लेके यहां तक हमको अंगूठे से घिसना है। इसको हमको करना है 10 बार, ऊपर से नीचे तक 10 बार। लेकिन पहले हम थोड़ी सी पाउडर लगा लेंगे। अभी हमने पाउडर लगा ली है, अभी हम ट्रीटमेंट को शुरू करते हैं। हमको 10 बार करना है, अंगूठे से करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस, यहाँ पर लेफ्ट साइड का ट्रीटमेंट पूरा होता है। इसी प्रकार से हमको अभी राइट साइड को, दाहिनी ओर करना है। अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस, दाहिनी ओर की गर्दन को ट्रीटमेंट देने के बाद आपको इस प्रकार के तौलिए की जरूरत पड़ेगी। इसको हमको स्पाइन पर, जो हमारा मेरुदंड होता है, जो हमारा स्पाइनल कॉर्ड होता है, उसके ऊपर हमको इसको ऊपर से नीचे घिसना है। बस, तो अगर हम ऐसा ऊपर से नीचे ऐसा पकड़ते हैं तो ऊपर पकड़ना है और नीचे लेके जाना है। याद रखें कि स्पाइन को रबिंग होना चाहिए, स्पाइन के ऊपर रब होना चाहिए इसको। और इसको हमें सिर्फ और सिर्फ 5 बार करना है। 1 2 3 4 5। बस, तो पहले बाईं ओर यानी कि लेफ्ट साइड को हमने 10 बार इसको गर्दन को किया है। तुरंत बाद हमने उसी प्रकार से दाहिनी ओर गर्दन को 10 बार किया है, और उसके तुरंत बाद हमने इस तौलिए से ऊपर से नीचे ऐसा हमने 5 बार रबिंग किया है। इस सीक्वेंस को हमको 12 बार रिपीट करना है, 30 सेकंड्स के गैप के चलते। आफ्टर एवरी 30 सेकंड्स पहले लेफ्ट साइड की गर्दन, फिर राइट साइड की गर्दन और फिर पीठ, इसको हमको रिपीट करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस, अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस, 1 2 3 4 5। बस, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस, अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस, 1 2 3 4 5। बस, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस, अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस, 1 2 3 4 5। बस, 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। 1 2 3 4 5। बस। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। 1 2 3 4 5। बस। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। 1 2 3 4 5। बस। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। 1 2 3 4 5। बस। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। 1 2 3 4 5। बस। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। 1 2 3 4 5। बस। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। 1 2 3 4 5। बस। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। अभी हम दाहिनी ओर इसको रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस। 1 2 3 4 5। बस। इसको 12 बार करने के बाद आपको 2 मिनट के लिए विश्रांति लेनी है। सिर्फ लेटे रहना है, कुछ नहीं करना है। 2 मिनट की विश्रांति के बाद आपको एक छोटा सा सीक्वेंस है, छोटा सा सिंगल पॉइंट का सीक्वेंस है जो आपको एक खुद के लिए करना है। हमको इस तरह से वज्रासन में बैठना है। अगर आप बैठ ना पा रहे हो तो आप पैर के नीचे इस प्रकार से तकिया को भी ले सकते हैं और दोनों पैरों के बीच में यहाँ पर मतलब इस भाग के बीच में थाइस की अंदर की बाजू से हमको प्रेशर देना है। कैसा देंगे? तो हाथ को ऐसे प्रकार से, हाथ को इस प्रकार से जोड़ लेना है और ऐसे हमको इसके बीच में फंसा देना है और फंसाने के बाद सिर्फ हाथ से थोड़ा सा थाइस को दबाना है अंदर वाली ओर। मतलब हाथ को फंसाने के बाद हमको ऐसा करना है। तो इन दोनों पॉइंट से
थाइस के अंदर के इस पॉइंट पर बराबर अच्छे से प्रेशर मिलेगा, जिसकी वजह से आपको खांसी में अच्छे से राहत मिलेगी। तो हाथ से हम ऐसा फंसाएंगे हाथ को, और इसको थोड़ा सा हम ऐसा करेंगे तो अंदर की ओर प्रेशर मिलेगा। इसको हमको 6 सेकंड के लिए करना है 5 बार। ठीक है, 1 2 3 4 5 6। फिर हाथ को निकाल के वापस वहीं पे फंसाना है। 1 2 3 4 5 6, 2 बार हो गया। हाथ को निकाल के वहां पर दोबारा फंसाना है। 1 2 3 4 5 6, 3 बार हो गया। 1 2 3 4 5 6, 4 बार हो गया। 1 2 3 4 5 6, 5 बार हो गया। बस दोबारा बाद में इसको थोड़ा सा ऐसा करें, अगर आपको थोड़ी सी दर्द हो तो वो निकल जाएगी। बस यही एक सीक्वेंस है, इसके बाद आपका ट्रीटमेंट पूरा होता है। इसको आप दिन में 2 बार 3 बार से लेकर 4 बार तक इसको कर सकते हैं। एक ही सिर्फ नियम है कि इस ट्रीटमेंट को आपको खाना खाने के 1 घंटे बाद तक नहीं करना है, वरना ट्रीटमेंट का असर नहीं होगा। साइड इफेक्ट तो एनी विच ट्रीटमेंट का कभी नहीं होता है, लेकिन खाना खाने के 1 घंटे बाद तक आपको इस ट्रीटमेंट को नहीं करना है। जब भी आपको खांसी हो आप इसको करके देखिए, और आपका क्या अनुभव है इसके बारे में आप नीचे हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ऐसे और बहुत सारे वीडियोस देखकर अपने आप को बिना किसी दवाई के घर पे ठीक रखने के लिए आप हमारी वेबसाइट neurotherapywellness.com इस पर जाकर सालाना मेंबरशिप लेकर जितने चाहिए उतने वीडियोस जितनी बार आप देखना चाहते हैं उतनी बार देख सकते हैं, और अपने आप को और अपने परिवार को पूरी तरह से स्वस्थ और सुरक्षित रख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।